मॉर्निंग फ्रेंड, आज हम बात करेंगे डोडेस खांसी कफ सिरप के बारे में। यह एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह नाक और विंडपाइप में बलगम को पतला करता है जिससे कफ आसानी से बाहर निकल जाता है। इस दवा से बहती नाक, छींक, आंखों में पानी, जलन, गले में खराश जैसी एलर्जी के लक्षणों से राहत मिलती है। इस्तेमाल: इस दवा की खुराक अवधि के अनुसार अपने डॉक्टर की सलाह से लें। इस्तेमाल करते समय अच्छी तरह से हिलाएं। इस सिरप को खाना खाने के बाद या खाना खाने के पहले भी ले सकते हैं। एडल्ट में 10 ml तथा बच्चों में 2.5 ml का प्रयोग करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब करें, प्लीज़ शेयर करें।